So class, from today onwards, we are going to start the subject, which is design of RC structures. ठीक है, design of RC elements आप लोगों ने last semester में पढ़ा, उसको हम लोगों ने design के basics देखे और कई सारे designs हमने किए, जैसे beam, column, slab, ठीक है, और footings वगैरह हम लोगों ने design किए उसमें, right? तो इसी का जो further extension है वो है design of RC structures. इसमें कुछ नए structures को हम लोग और design करेंगे, ठीक है. बट जो फिलोसफी हम लोगों ने पढ़ी है, लिमिट स्टेट डिजाइन, लिमिट स्टेट मेथड, ये सब कुछ सेम रहेगा, राइट? जैसे हम लोग पढ़ते आए हमेशा से, तो कॉन्सेप्ट आर गोइंग टू बी सेम, बट नई चीज की डिजाइन करेंगे, ठीक है. सो क्विकली आई विल मूव ऑन टू द सिलेबस, आई विल शो यू सिलेबस कि हम लोगों को क्या क्या कवर करना है, एंड देन वी विल स्टार्ट विद द यूनिट 1. ओके, सो आई जस्ट प्रेजेंट माय विंडो. सो कैन यू सी दिस? Can you see this syllabus? Is it visible? Yes, sir. Okay. So the subject is design of RC structures, right? Design of RC structures. Last time it was design of RC elements. So structures मतलब कि पूरा का पूरा structure we have to design. Okay. So let us see. This is a full credit subject. 3 lectures, 1 tutorial, and 2 practical, and it has a lab also. So there is 2 practicals also in a week. So this is a full credit course, right? I'll directly come to the syllabus. So the first unit is design of the continuous RC beams, right? We have already designed RC beams, and this is your continuous RC beam. How to design a continuous RC beam? So we'll be designing continuous RC beam. And then we have moment redistribution in this first unit. Second unit deals with the load in the building, right? What are the types of load in the buildings, and wind load and earthquake load in particular. So yeah, second unit we will be covering. उसी तरीके से third is your frame structure. ठीक है, तो frame structure मतलब RC frame buildings जो है उसका analysis करना हम लोगों ने, और इसमें हम लोग static and dynamic analysis करेंगे, है ना, provisions of ductile detailing and all. So this will be your third unit. Fourth is based on your bridge, design of bridge. So the design of T-beam bridge, right? So fourth unit is basically on this design of T-beam bridge. We'll be seeing the design of T-beam bridge, and then standard specification and general considerations. What are the specification and consideration to design this T-beam bridge, right? We will be discussing this. So last unit will be on the design of water tanks, right? So this one is quite an interesting unit, and you know, it carries very much marks also in your examination. So it is a very very high weightage, this unit. So we will also be covering this one, design of water tanks. So we'll be covering design of overhead water tanks, right, and design consideration for circular tanks and INS tanks, right? So this is what your syllabus is all about. So ye 5 ki 5 unit jo hai aapki हम लोग कवर करेंगे. सो सम ऑफ देम आर लाइक मोर इन वेटेज एंड सम आर लेस इन वेटेज, वी विल डिस्कस व्हेन द टाइम कम्स. एंड विदाउट फर्दर अडू, आई विल जस्ट यू नो स्टार्ट विद यूनिट 1. ओके, सो द फर्स्ट टॉपिक इज डिजाइन ऑफ कंटिन्यूअस आरसी बीम्स, राइट? सो आई विल बी टेकिंग दिस टॉपिक टुडे, डिजाइन ऑफ कंटिन्यूअस आरसी बीम्स. Once more, I just want to confirm that is it visible to you, this screen design of continuous beams? Yes, sir. Yes, sir. Clear, not clearly? Okay, good. So let us start. The first topic of the first unit, that is design of continuous beams. ठीक है, continuous beams क्या होते हैं, और हम लोग इसको LSM method से करने वाले, right? Limit state method. So you know the philosophy of LSM method. आपको क्लियर है, लास्ट सेमेस्टर में हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है ये सब कुछ. एंड नाउ वी आर डिजाइनिंग द कंटिन्यूअस बीम.
हम लोग पहले से सिर्फ आरसी बीम डिजाइन करते थे, दिस इज कंटिन्यूस बीम, सो आई हैव मेड दिस डायग्राम फॉर कंटिन्यूस बीम। ठीक है, कंटिन्यूस बीम किस तरीके की होगी, कुछ इस तरीके की है जो आगे तक कंटिन्यू हो रही है, मतलब इसमें मोर देन थ्री सब थ्री स्पैन रहेंगे। ठीक है, 1, 2, 3 स्पैन और ये आगे तक कंटिन्यू हो रही है, हो सकता है कि बहुत ज्यादा आगे तक आ जाए। ठीक है, सो इट कैन हैव मैनी स्पैन ऑल्सो। सो आई थिंक यू नो वट इज कंटिन्यूस बीम, इस तरीके का स्ट्रक्चर है कंटिन्यूस बीम का। सो वट आर द कंडीशन फॉर कंटिन्यूस बीम, फर्स्ट कंडीशन इज दैट थ्री और मोर देन थ्री स्पैन, इट शुड हैव थ्री और मोर देन थ्री। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर तीन स्पैन है या फिर इससे ज्यादा भी स्पैन हो सकता है आगे, है ना, तो दैट विल बी योर कंटिन्यूस बीम। ये आपके बीम है, ये पूरी पूरी आपकी बीम है, दिस इज योर कॉलम, आपके कॉलम्स पे सपोर्टेड है, एंड ये क्या हो रहा है आपका, सो दिस इज योर स्पैन 1, 2 एंड 3। ठीक है, तो ये आगे तक कंटिन्यू हो सकता है, 3, 4, 5, 6 स्पैन भी हो सकते हैं, सो दिस इज योर कंटिन्यूस बीम, राइट। सो सेकेंड सेकेंड इज द हाउ टू फाइंड द इफेक्टिव डेप्थ। ठीक है, इफेक्टिव डेप्थ निकालने का तरीका क्या है इसमें कंटिन्यूस बीम में, इट इज टेकन एज 1/15 to 1/20 ऑफ स्पैन, जो टोटल स्पैन है एल उसका 1/15 से लेके 1/20 तक आप से लेके, ठीक है, फ्रॉम 1/15 to 1/20 तक। सो दिस इज बेसिकली अ थंब रूल दैट वी कैन यूज टू फाइंड द डी इफेक्टिव इफेक्टिव डेप्थ, एंड द कोड वी विल बी यूजिंग IS 456-2000। ठीक है, ये कोड हम लोग यूज करते रहेंगे इस पे। सो आई डायरेक्टली कम टू डिजाइन, क्योंकि इसमें बाकी सब कुछ तो सेम है जो हम लोगों ने लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा था, सारे फिलोसफी वही है, सारे डिजाइन फॉर्मुलेज वगैरह सेम है, तो डायरेक्टली हम लोग डिजाइन पे आते हैं कि कैसे इसके स्टेप वाइज हम लोग डिजाइन कर सकते हैं। सो वी विल टेक द क्वेश्चन, डिजाइन अ कंटिन्यूस रेक्टेंगुलर बीम, बोला है कि रेक्टेंगुलर बीम आपको करनी है जो कि कंटिन्यूस है, ठीक है, ऑफ स्पैन 7 मीटर, तो उसका पूरा स्पैन कितना है, दैट इज 7 मीटर, राइट। देखिए इस यूनिट को आप थोड़ा ध्यान से समझ लेंगे तो मतलब स्टार्टिंग का जो पोर्शन है वो थोड़ा बढ़िया तरीके से आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि उसमें थोड़े चेंजेस है कंटिन्यूस बीम में, बाकी डिजाइन फिलोसफी सेम है। जैसे हम लोग शेयर निकाला करते थे, मूवमेंट्स निकाला करते थे, एनवी लिमिटिंग निकाला करते थे, तो फॉर्मूला रिमेंस द सेम। ठीक है, तो कोई ज्यादा दिक्कत आपको होने वाली नहीं है इसमें, आपको फैमिलियर रहेगा ये सब कुछ, बट जो इसके स्टेप्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो जरूर फॉलो कर लीजिए आप। सो दिस इज अ कंटिन्यूस रेक्टेंगुलर बीम ऑफ स्पैन 7 मीटर्स and it carries a dead load of 12 kN per meter, so dead load is 12 kN and live load of 16 kN per meter. The beam is continuous over more than 3 spans, dekho likha hai na continuous kitna 3 more than 3 spans mein continue ki liye, and supported by columns, so we have to use M20 and Fe415, grade of steel and concrete is M20, right. So this is your question, you have to design a rectangular beam. Isi tarike ke question aayenge aapke, ठीक है, आपको ज़ूम करते हुए कई चीजें और कैसे स्टेप वाइज इसको डिजाइन करना है ये आप लोग इसमें देखेंगे एग्जाम में। थोड़ा सा इसका मतलब डिजाइन जो है वो थोड़ी लेंथी है, बट इजी है, बिकॉज IS 456 में सारा का सारे स्टेप्स गिवन है, आपको सिर्फ वैल्यूज पुट ऑन करनी है एंड देन यू हैव टू जस्ट कैलकुलेट एंड यू विल गेट योर आंसर्स। ठीक है, सो वेलकम टू द सॉल्यूशन। सो व्हाट ऑल इज गिवन इन द क्वेश्चन इज द लेंथ, दैट मींस द स्पैन, it is 7 meters, dead load I am showing it by WD and WL is live load. ठीक है, so this is given 12 kN per meter and 16 kN per meter already given in the question. FCK, because this is LSM method, we are solving it by LSM method, so FCK will be your characteristic strength will be your, for M20 will be 20 Newton per mm square, and for Fe415 it will be yield strength will be 415, right. So first step will be to find the dimension, to find the cross section dimension, right. So I have already told you earlier that the effective depth will be taken as 1/15 to 1/20 in the starting of the lecture. I have told you this of the span, so span kitna tha 7 meters ka tha, so we are taking 7000 mm, right. So 1/15 to 1/20, it is saying 1/15 to 1/20, in case somewhere in between these you can take effective. तो मैंने यहाँ पर कैलकुलेट किया, 1/15 to 7000 is coming 466.6 and 1/20 to 7000 is coming 350. So I am taking somewhere value between these two values. Okay, so I am taking like 450 mm depth.
सो वी आर यूजिंग डेप्थ इक्वल्स टू इफेक्टिव डेप्थ इज 450 mm. ठीक है, समझ में आ गया होगा, ये इसके सेंटर में ले लिया मैंने 1/15 में 1/20 के बीच बीच का कुछ वैल्यू ले लिया. सो यू कैन टेक एनीथिंग बिटवीन दिस. तो मैंने 450 के कंसिडर कर लिया. एंड द ओवरऑल डेप्थ विल बी 500 बिकॉज 50 mm का नॉर्मल कवर हम लोग इसमें लगा देंगे. तो ओवरऑल डेप्थ कितनी हो जाएगी? 500 mm, राइट. एंड देन द विड्थ ऑफ दिस बीम, विड्थ भी हम लोगों को पता नहीं, सो वी कैन अज्यूम कॉरस्पॉन्डिंग टू दिस डेप्थ. सो आई एम अज्यूमिंग 250. आप लोग 250 से कम मत कीजिएगा इसको, डेप्थ को अज्यूम जब करना होगा. सो यू कैन जस्ट गो बाई लाइक 250, 275, 300 तक आप लोग, जैसे इसके अकॉर्डिंग है 450 है तो इसके अकॉर्डिंग विद इसकी 300, 250 से 300 तक आप लोग अज्यूम कर लीजिएगा. ठीक है, बट डोंट गो बिलो दिस 250. मैंने 250 कंसिडर कर लिया. सो नाउ वी हैव ओवरऑल डेप्थ 500 एंड विद इस 250 mm, ये हमने अज्यूम किया हुआ. ठीक है, आगे देखते हैं डिजाइन में पास होता है कि फेल होता है जो हमारा अजम्पशन है. सो विल चेक दैट आउट. Now step 2 will be design movements and design shear. ठीक है, अब ये सबसे important part है इस question को, because this is a bit new thing to you. मेरे ख्याल से new तो नहीं है, आपने पहले भी इसको कहीं पे apply किया हुआ है, I can remember that. But I'll go through it. और design of movement and design of shear, right? For this you will be needing IS 456 code, right? So उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आपका dead load कितना given था? 12 किलोन्यूटन पर मीटर ऑलरेडी गिवन. सेल्फ वेट आपको निकालना पड़ेगा, बीम का सेल्फ वेट कैसे निकालते हैं? ओवरऑल डेप्थ 500 mm, मतलब 0.5 मीटर्स, 250 mm विड्थ, ठीक है, इनटू 25 यूनिट वेट ऑफ द कंक्रीट. सो दिस गिव्स अस 3.125 किलोन्यूटन पर मीटर. ठीक है, एंड फिनिशिंग वगैरह, मतलब जैसे आप टाइल्स या प्लास्टरिंग या कुछ और चीज़ करते हैं, इसमें POP करते हैं, तो फिनिशिंग में आता है. So you can assume, you can take it or you it is optional. मतलब आप लेना चाहो तो ले सकते हो, नहीं लेना चाहो तो नहीं ले सकते. ठीक है, सो मैंने इसको 0.875 ले लिया है. इस सिर्फ इसलिए ले लिया है क्योंकि अगर मैं डेड लोड को ऐड कर रहा हूँ 12 + 3 15.125, तो मैं इसको ओवरऑल 16 करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मैंने 0.875 कर लिया. सो एज सिंपल एज दैट, आप लेना चाहो तो ले सकते हो, नहीं लेना चाहो तो नहीं ले सकते. तो फिनिशिंग भी आप लोग कुछ 1 kN तक का आप अज्यूम कर सकते हो. ठीक है, अगर दिया हुआ है क्वेश्चन में देन तो आपको लेना पड़ेगा, लेकिन अगर नहीं दिया हुआ तो यू कैन अज्यूम लाइक दिस. सो मेरा आप डेड लोड कितना हो जाएगा? 12 + 3.125 + 0.875. सो दिस इज कमिंग 12 + 3 = 15.125 + 0.875, इट इज कमिंग एज 16 kN/m. और लाइव लोड तो ऑलरेडी गिवन था 16 kN, तो ये कोइंसिडेंटली ये दोनों सेम हो गया है. ठीक है, जरूरी नहीं क्या है सेम होगा, तो यू कैन अंडरस्टैंड दैट ये वेरी कर सकता है. सो अभी कोइंसिडेंटली क्या हो गया कि हमारा डेड लोड और लाइव लोड सेम हो गया. ठीक है, सो दिस इज LSM मेथड. सो वी नीड फैक्टर्ड लोड. सो फैक्टर्ड लोड इज WU अल्टीमेट डेड लोड विल बी 1.5 × 16. इससे 1.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे डेड लोड को, और 1.5 से लाइव लोड को भी मल्टीप्लाई कर देंगे. सो वी आर गेटिंग 24 kN/m एंड 24 kN/m यूजिंग फैक्टर ऑफ सेफ्टी 1.5. ठीक है, तो ये अल्टीमेट लोड हम लोगों को मिल गया 1.5 से मल्टीप्लाई करके, बिकॉज दिस इज योर LSM मेथड. तो आपको पता ही है कि हम लोगों को जो वेट होता है उसमें 1.5 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, राइट, लोड को. सो यहाँ तक तो सब कुछ ठीक है, यहाँ तक ऑलरेडी आप लोग जानते हैं कि कैसे डिजाइन करना है, क्या चीज़ है. यहाँ पर तक सब कुछ क्लियर आई गेस. अब जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, जो आई थिंक यू शुड पुट योर मोर कंसंट्रेशन ऑन दिस पार्ट, बिकॉज ये थोड़ा नया पार्ट होने वाला है. ठीक है, तो इसमें आप देखिएगा, यू विल हैव टू गो टू IS 456 2000. सो दिस इज 2000. I made some mistake. So 2000, okay? IS 456 2000, page number 36, and table 12 and 13 for bending moment and shear force coefficient. अब आपको bending moment and shear force coefficient चाहिए, you have to go to page number 36. तो मैं आता हूँ page number 36 पे, explain करता हूँ IS 456. Page number 36. Directly मैं page number 36 पे जाता हूँ. ये आपको टेबल दिया हुआ पेज नंबर 36 पे, टेबल 12 एंड टेबल 13. सो इसमें क्या है इस टेबल पे कि आपको यू आर गिवन दिस बेंडिंग मोमेंट कोफिशियंट्स एंड शेयर फोर्स कोफिशियंट्स. ठीक है,
देखिए बेंडिंग मोमेंट कोफिशियंट यहाँ दिए हुए टेबल 12 पे और टेबल 13 पे शेयर फोर्स के कोफिशियंट थे, सो वी हैव टू यूज दिस कोफिशियंट्स, ठीक है, इनका यूज करना। अब ये यूज करने का तरीका क्या है, इसको पहले आप टेबल से जान लीजिए, देन देन विल पुट इट इन आवर न्यूमेरिकल, उसको यूज करके देखेंगे न्यूमेरिकल, ठीक है। सो हियर यू कैन सी व्हाट इज गिवन, एक तो स्पैन मोमेंट्स और दूसरा है सपोर्ट मोमेंट्स, ठीक है। आई डू वन थिंग, आई जस्ट मैं आपको इसका पहले जो मेरा डायग्राम था उस पर ले आता हूँ, ये वाले पे, ठीक है। तो एक तो स्पैन पे जो मूवमेंट्स होगा, आपको पता है कि ये जो मूवमेंट्स होते हैं वो कुछ इस तरीके से होते हैं, बेंडिंग मूवमेंट जो डेवलप होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, राइट। सो दिस इज योर पॉजिटिव बेंडिंग मूवमेंट एंड एट द सपोर्ट इट इज नेगेटिव, ये हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। सेंटर पे जो मिड स्पैन पे है वो कितना पॉजिटिव है और सपोर्ट्स पे जो है वो नेगेटिव है, तो सपोर्ट के ऊपर नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट आ रहा है और जो मिड स्पैन है स्पैन में आ रहा है पॉजिटिव बेंडिंग मूवमेंट, राइट। तो इसमें भी आप लोग देख लो, तो स्पैन मूवमेंट्स हैं, स्पैन मूवमेंट्स के जो कोफिशियंट है वो पॉजिटिव है, देखो स्पैन वाले जो है प्लस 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 प्लस, राइट। और जो सपोर्ट मूवमेंट्स हैं वो क्या है, नेगेटिव है, माइनस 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 माइनस, ठीक है। उसका रीजन यही है, ठीक है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, फाइन। आई जस्ट वॉन्ट टू कंफर्म कि जब मैं ये फ्लिप कर रहा हूँ इसको IS 456 पे और अपने नोट्स पे, तो वो विजिबल हो रहा है ना क्लियरली, मतलब कोई इश्यू तो नहीं आ रहा है ना। क्लास एम आई ऑडिबल? यस सर। हाँ, तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जब ये IS 456 है और इसके बीच में मैं स्विच कर रहा हूँ, तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, दोनों विजिबल हो रहे हैं ना क्लियरली? यस सर, विजिबल है सर। ठीक है, ठीक है, ओके ओके, थैंक यू। ठीक है, सो IS 456 पे देखिए स्पैन मूवमेंट्स है और सपोर्ट मूवमेंट्स है, यू कैन सी दिस इज योर स्पैन मूवमेंट एंड दिस इज योर सपोर्ट मूवमेंट। मैंने बताया स्पैन मूवमेंट पॉजिटिव है और सपोर्ट मूवमेंट क्या है, दीज आर नेगेटिव मूवमेंट्स। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये सारे के सारे कोफिशिएंट पॉजिटिव से दिखा रहे हैं बिकॉज ये स्पैन में है और ये सपोर्ट पे है इसलिए नेगेटिव से दिखा रहे हैं, ठीक है। सो दीज आर कोफिशिएंट्स, कोफिशिएंट्स मतलब कि जो लोड के आगे से जुड़ेंगे आपके, ठीक है। अभी कहाँ कहाँ पर है देखिए, स्पैन मूवमेंट्स नियर मिडिल ऑफ एंड स्पैन, ठीक है, नियर मिडिल ऑफ एंड स्पैन और एट मिडिल ऑफ इंटीरियर स्पैन। तो पहले ये वाला केस देख लेते हैं, ये कहाँ पर होगा, नियर मिडिल ऑफ एंड स्पैन, मिडिल ऑफ एंड स्पैन, तो ये एक एंड स्पैन इधर है और एक एंड स्पैन इधर कहीं होगा, अगर ये पूरा मैंने बनाया होता तो एंड स्पैन यहाँ कहीं होता, तो नियर मिडिल ऑफ एंड स्पैन मतलब कि यहाँ कहीं पर इस जगह पे जो आपको कोफिशियंट यूज करना है, फॉर डेड लोड इट इज 1/12 और फॉर लाइव लोड इट इज 1/10, ठीक है। अभी हम अप्लाई करके देखेंगे इसको। और दूसरा है एट मिडिल ऑफ इंटीरियर स्पैन, बाकी जो भी इंटीरियर स्पैन है जैसे इंटीरियर स्पैन है इसके मिडिल पे क्या लेने हैं कोफिशियंट्स, 1/16 एंड 1/12 पॉजिटिव, ठीक है, सिंपल है। ये डेड लोड के लिए ऊपर वाला डेड लोड और नीचे वाला लाइव लोड के लिए, सिंपल। उसी तरीके से आप मूवमेंट्स पे देखिए, फॉर सपोर्ट मूवमेंट्स एट सपोर्ट नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट, एट सपोर्ट नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट, तो एंड सपोर्ट ये वाला है, इसके नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा, ये वाला, तो इस वाली जगह पे, ये वाली जगह पे पर्टिकुलरली इस पे आपको क्या लेना है, नेगेटिव 1/10 एंड नेगेटिव 1/9 डेड लोड के कोफिशियंट है, ये लाइव लोड का कोफिशियंट है, ठीक है। एंड एट अदर इंटीरियर सपोर्ट और बाकी हर एक सपोर्ट में, बाकी जो इंटीरियर सपोर्ट है मान लीजिए ये है या इसके अगले वाला सपोर्ट है, इस पे आप लोगों का क्या आ रहा है, ये वाले सपोर्ट पे आपको कोफिशियंट लेना है, दैट इज -1/12 एंड -1/9, ठीक है। तो सिंपल है, आई विल जस्ट अप्लाई दिस इन आवर न्यूमेरिकल, तो आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सो विल डिजाइन इट लाइक 1/1, पहले स्पैन में देख लेते हैं फिर सपोर्ट पे देखेंगे, ठीक है। So I'll come back to my problem here. ठीक है, तो कैलकुलेशन ऑफ स्पैन मूवमेंट्स, अभी मैं क्या कर रहा हूँ, स्पैन मूवमेंट्स को कैलकुलेट कर रहा हूँ, आई एम नॉट कैलकुलेटिंग सपोर्ट मूवमेंट, सपोर्ट मूवमेंट इसकी बात करूंगा। तो स्पैन मूवमेंट्स कौन से मूवमेंट है, पॉजिटिव मूवमेंट्स है, मैंने बताया आपको, जो स्पैन में है बीच स्पैन, ठीक है। मूवमेंट एट एंड स्पैन, एंड स्पैन पे मूवमेंट मतलब कि जो ये वाला स्पैन है आपका, ये वाला स्पैन जो है एंड स्पैन पे जो मूवमेंट होगा यहाँ पे वो कितना होगा, देखिए मूवमेंट में आपको एट द एंड स्पैन 1/12 एंड 1/10 यूज करना है प्लस का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, सो वी आर यूजिंग 1/12 डब्ल्यू यू डी मतलब डेड लोड इंटू एल स्क्वायर प्लस 1/10
तो डेड लोड में हम लोगों को 1/12 लेना है. देखिए 1/12 इन द डेड लोड यू हैव टू टेक इन 1/12 डेड लोड में लेना है, और लाइव लोड में हम लोगों को 1/10 लेना है. वही मैंने क्या हुआ है, डेड लोड में WUDL2, ये बेंडिंग मोमेंट इनटू WL2 होता था, आप लोगों ने पहले से पढ़ा हुआ है, ठीक है, डिवाइडेड बाय 12, दैट इज 1/12 से मैंने मल्टीप्लाई किया, प्लस WUL मतलब ये लाइव लोड है, इसको हम लोगों ने किया है 1/10 से. फिर से देख लीजिए 1/12 एंड 1/10 एट द एंड स्पैन, ठीक है. अब इसका कैलकुलेशन हम लोग कर लेते हैं. सो कैलकुलेशन इज इजी, WUD आपने निकाला था 24 आया था ऊपर, लेंथ आपकी 7 मीटर्स है, 12 से डिवाइड करेंगे, देन दिस इज अगेन सेम, ये भी 24 × 7 है, सो दिस इज गिविंग अस 215.6 किलो न्यूटन मीटर्स, ठीक है, ये मूवमेंट है. तो आपको पता चल गया एंड स्पैन पे, मतलब यहाँ पे मूवमेंट कितना आ रहा है 215, इस वाली जगह पे कितना मूवमेंट आ रहा है 215.6 किलो न्यूटन मीटर का, ठीक है. अब नेक्स्ट देख लेते हैं, एट द मिडल ऑफ द इंटीरियर, मिडल ऑफ द इंटीरियर मतलब ये वाला है इंटीरियर स्पैन, ये वाला है, यहाँ पर देखते हैं कितना मूवमेंट आएगा, ऑफकोर्स पॉजिटिव मूवमेंट आएगा, कोफिशियंट्स क्या लेने, प्लस 1/16 एंड प्लस 1/12, डेड लोड में 1/16 लेना, लाइव लोड में 1/12 लेना. देख लेते हैं यही क्या होगा हम लोगों ने. सो मूवमेंट एट मिडल ऑफ इंटीरियर स्पैन, पहले हमने एंड स्पैन पे लिया, सबसे आखिरी स्पैन पे लिया, अब हम इंटीरियर स्पैन पे ले रहे हैं, तो कितना मूवमेंट होगा, WUDL2/16, जैसे मैंने बताया 16 डेड लोड है और लाइव लोड कितना है 1/12 है, देख सकते हो, ठीक है. तो 1/16 और 1/12 यूज किया हुआ, देखो 1/16 WUDL2 एंड 1/12 WL2, ठीक है, तो सिंपल है, दोनों कोफिशिएंट्स मैंने यूज कर लिए. अगेन W और L की वैल्यू आपको पता है 24 और 7 है, आप पुट कर लो, यू आर गेटिंग 171.5. तो एंड स्पैन पे कितना मूवमेंट आया 215.6 किलोमीटर मीटर, और इंटीरियर वाले स्पैन में कितना आया 171.5 किलोमीटर मीटर. समझ में आ गया आपको, ये हमने निकाले स्पैन पे, मतलब स्पैन का ये बीच वाला पोर्शन. तो ये आ गया 215 समथिंग और ये आ रहा था 100 समथिंग, 170 समथिंग, ठीक है. तो आपको ये दो पता चल गया, बाकी इंटीरियर के भी आपको पता चल गया 170 170 रहेंगे, ठीक है, और एंड वाले पे कितने रहेंगे 215. तो स्पैन में आपने निकाल लिया, अब क्या बचा आपका सपोर्ट, सपोर्ट पे क्या है नेगेटिव मूवमेंट्स है, ठीक है. अब देख लेते हैं सपोर्ट के लिए. सो दिस इंटीरियर स्पैन पे आ गया, ठीक है. अब देखिए ये मैंने लिखा है कैलकुलेशन ऑफ सपोर्ट मूवमेंट्स, दैट इज नेगेटिव मूवमेंट्स, नेगेटिव एंड मूवमेंट्स, ठीक है. सपोर्ट पे क्या है नेगेटिव एंड मूवमेंट्स, मैंने आपको डायग्राम में दिखाया. सो अब सपोर्ट वाले देख लेते हैं, सपोर्ट मूवमेंट्स एट द सपोर्ट नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट, जो एंड सपोर्ट है उसके बगल वाले उस पर मूवमेंट कितना है, उसके बगल वाले सपोर्ट पे मूवमेंट कितना है 1/10, -1/10 एंड -1/9, डेड लोड के लिए है, लाइव लोड के लिए है. सो देख लेते हैं यहाँ पे -1/9 और -1/10 एंड -1/9, ठीक है. ये नेगेटिव एंडिंग मूवमेंट है, आप चाहें तो इसमें साइन नेगेटिव का लगा सकते हैं, तो वो अल्टीमेटली माइनस नेगेटिव ही आएगा, ठीक है. तो मैंने ऊपर से लिखा हुआ नेगेटिव एंडिंग मूवमेंट, आप चाहें तो आप नेगेटिव का साइन यूज भी कर सकते हैं. सो यू कैन जस्ट पुट -1/10 -1/9. सो वट एवर यू विल बी गेटिंग इज इन नेगेटिव, नेगेटिव मतलब कि नेगेटिव एंडिंग मूवमेंट है, बेंडिंग मूवमेंट तो वही है बट ये नेगेटिव एंडिंग मूवमेंट है, इसलिए इसको हम नेगेटिव से शो कर रहे हैं, बाकी फर्क कुछ नहीं पड़ेगा. साइन इज जस्ट टू शो दैट इट इज अ नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट, मतलब कि ये टेंशन वाले मूवमेंट है और जो पॉजिटिव वाला है वो कंप्रेशन वाला मूवमेंट, ठीक है. तो उसमें कोई इशू है नहीं, आप लोग बस इसको ध्यान रखिएगा कि ये नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट्स है जो सपोर्ट में, ठीक है. 1/10 एंड 1/9, सिंपल कैलकुलेशन से 248.2 आ गया. एंड मूवमेंट एट अदर इंटीरियर सपोर्ट, अदर इंटीरियर सपोर्ट पे देखिए, एट अदर इंटीरियर सपोर्ट इट इज गिवन 1/12 एंड 1/9. 1/12 और 1/9 वी कैन यूज हियर, 1/12 एंड 1/9 फॉर लाइव लोड एंड डेड लोड. सो दिस इज कमिंग 228.6 किलोमीटर मीटर. तो इस तरीके से आपने कहाँ कहाँ पर मूवमेंट निकाली है, आप लोगों ने चार जगह पर मूवमेंट निकाली है, आई मीन आप लोगों ने स्पैन के बीच में मूवमेंट निकाल लिया इधर एंड स्पैन पे, इंटीरियर स्पैन पे, उसी तरीके से आपने इस वाले सपोर्ट पे मूवमेंट निकाल लिया नेक्स्ट टू द एंड स्पैन वाले सपोर्ट पे, और इंटीरियर सपोर्ट पे मूवमेंट निकाल लिया. तो आपको सारे मूवमेंट सब पता चल गए हैं कि कौन कौन से मूवमेंट्स इसमें अप्लाई हो रहे हैं. तो मैं इसको ओवरऑल मूवमेंट्स लिख देता हूँ. सो मैक्सिमम पॉजिटिव बेंडिंग मूवमेंट क्या है हम लोगों का, देख लीजिए यहाँ पर पॉजिटिव बेंडिंग मूवमेंट ये वाले थे. मैक्सिमम क्या है 215 और 171 में से मैक्सिमम क्या है 215, ठीक है. तो 215 हमने ले लिया, और उस तरीके से नेगेटिव एंड मूवमेंट में मैक्सिमम क्या है 248 और 228. तो मैक्सिमम कौन सा हुआ 248, तो ये मैंने यहाँ पर लिख दिया 215 पॉजिटिव हो गया,
बेंडिंग मोमेंट और नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट हो गया 248 जो मैक्सिमम है, ठीक है, इसकी अब हम लोगों को आगे जरूरत पड़ेगी। ये तो हो गया आपका कोफिशिएंट यूज करना फॉर बेंडिंग मोमेंट, राइट। उसी तरीके से आप शेयर फोर्स के लिए यूज करेंगे, शेयर फोर्स के लिए टेबल नंबर 13 है, ठीक है, इसका भी हम लोग देख लेते हैं एस कोड में। सो दिस इज योर शेयर फोर शेयर शेयर फोर्स कोफिशियंट, इट इज गिवन। अब देखिए शेयर फोर्स कोफिशियंट कैसे हैं, ये सारे इसमें पॉजिटिव नेगेटिव कुछ नहीं है, सब ऐसे ही दिया हुआ है, पॉजिटिव है। इसमें देखिए इसमें भी अगेन डेड लोड के लिए दिया हुआ है और इम्पोज लोड मतलब फिक्स लोड, ये इसके लिए लाइव लोड के लिए दिया हुआ है, ठीक है। तो एट एंड सपोर्ट ये जो है शेयर कोफिशियंट, ये आपके कहाँ कहाँ पर दिए हुए, ये तीन जगह पर दिए हुए हैं। एक तो एंड सपोर्ट पर दिया है जो सबसे पहला सपोर्ट है, खोल देता हूँ मैं इसका स्क्रीन आपके सामने, ठीक है। एक तो एंड सपोर्ट पे दिया हुआ है, ये वाले सपोर्ट पे इधर और इधर कहीं पे आगे जो होगा, ठीक है, एक तो ये दिया हुआ है आपको दो चीजें। दूसरा दिया है एट सपोर्ट नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट, मतलब ये वाले सपोर्ट पे नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट, एंड सपोर्ट के नेक्स्ट टू द सपोर्ट पे ये वाला और इधर कहीं एक और होगा सपोर्ट जो लास्ट वाले में होगा, ठीक है। और तीसरा आपको दिया हुआ है एट ऑल अदर इंटीरियर सपोर्ट, बाकी सारे इंटीरियर सपोर्ट, मतलब इंटीरियर सपोर्ट मतलब ये वाला सपोर्ट, इसके अगले वाला सपोर्ट, इसके अगले वाला सपोर्ट, उस पर शेयर फोर्स कोफिशिएंट आपको दिया हुआ है। तो हम लोगों को कहां पर कहां पर शेयर फोर्स कोफिशिएंट निकालना है, एंड वाले पे, एंड के नेक्स्ट वाले पे और इंटीरियर वाले पे। उसी तरीके से इस तरफ से आप देखोगे तो एंड इधर होगा कहीं, एंड के नेक्स्ट वाला और इंटरमीडिएट वाला बीच वाला कोई, ठीक है। तो आपको शेयर फोर्स निकालना है, शेयर फोर्स के लिए क्या कोफिशिएंट दिए, देखिए डेड लोड के 0.4 0.45 दिया हुआ है, और सपोर्ट नेक्स्ट टू एंड सपोर्ट में आउटर साइड और इनर साइड पे दिए 0.6 0.6 0.55 0.6 एंड अदर इंटीरियर सपोर्ट पे 0.5 एंड 0.6, ये डेड लोड के लिए और ये लाइव लोड के लिए, ठीक है। अप्लाई करके देखते हैं ज्यादा क्लियर हो जाएगा। सो आई विल कम बैक टू कोफिशिएंट्स ऑफ शेयर फोर्स, राइट। सो शेयर फोर्स कैलकुलेशन, तो सबसे पहले मैंने बताया था आपको शेयर फोर्स एट एंड सपोर्ट पे हम लोग निकालेंगे, सबसे पहले वाले सपोर्ट पे, ठीक है। सबसे पहले वाले सपोर्ट पे देख लीजिए क्या क्या वैल्यूज है, 0.4 है डेड लोड पे और लाइव लोड पे 0.45, मैंने लिया 0.4 है W into L, तो ये शेयर फोर्स है जो बेंडिंग मोमेंट था उसमें W L स्क्वायर लेते थे और इसमें क्या लेते हैं W into L लेते हैं, तो ठीक है। तो दिस इज योर डेड लोड और ये हो गया लाइव लोड, तो आप देख लीजिए मैंने यूज कर लिया 0.4 एंड 0.45, डेड लोड पे 0.4 से मल्टीप्लाई किया है और लाइव लोड पे 0.45 से मल्टीप्लाई किया, 0.4 से यहाँ पर मल्टीप्लाई किया है, 0.45 से यहाँ पर मल्टीप्लाई किया। सिंपल फिर से आप कैलकुलेशन करोगे, यू नो ऑल दीज वैल्यूज, सो दिस इज कमिंग 142.8 किलोमीटर, ठीक है। दूसरा आपका था शेयर फोर्स एट सपोर्ट नेक्स्ट टू एंड सपोर्ट, जो सपोर्ट मतलब एंड सपोर्ट के अगला वाला जस्ट इमीडिएटली अगला वाला सपोर्ट है उस पर क्या रहेगा, उस पर क्या रहेगा, देखिए इसमें आउटर साइड और इनर साइड दो दो गिवन है, इसमें 0.6 0.6 0.55 और 0.6, इसको कैसे यूज करना है आपने, 0.6 और 0.6 से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया डेड लोड और लाइव लोड को, ठीक है। ये देखिए डेड लोड 0.6 लाइव लोड 0.6 और इनर साइड वाला लिख लें 0.55 एंड 0.6, ठीक, 0.55 एंड 0.6 डेड लोड में लाइव लोड। बस आप एक चीज देखिए मैंने इसमें क्या किया है, इसको इसको एवरेज लिया है, टेक एवरेज फ्रॉम बोथ साइड्स, और मैंने इसको एवरेज क्यों लिया हुआ है आप उस बीम में देखेंगे, तो आपके सपोर्ट नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट दो होंगे, ठीक है। कैसे दो होंगे, एक तो आपका ये वाला है सपोर्ट नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट यहाँ पे, और एक एंड सपोर्ट मान लीजिए यहाँ कहीं आपका है, ठीक है। अगर मान लीजिए ये बीम इधर कहीं होती तो एक एंड सपोर्ट आपका ये होता और इसके नेक्स्ट वाला सपोर्ट ये होता, तो दो सपोर्ट है यहाँ पे, एक तो ये सपोर्ट है और आपको निकालना नेक्स्ट टू, तो नेक्स्ट टू एंड सपोर्ट मतलब ये भी एंड सपोर्ट है और ये भी एंड सपोर्ट है, ठीक है। इसके नेक्स्ट वाला सपोर्ट कौन सा, ये वाला है और ये वाला है, तो दो है एक्चुअली, तो वी हैव टू टेक एवरेज, ठीक है, यहाँ पर इसलिए इसकी एवरेजिंग करनी पड़ती है। सो मैं नीचे दिखा देता हूँ, इसलिए मैंने इसको 1/2 से हाफ ले रखा है सर्विस का। सो ये देखिए मैंने 1/2 से मल्टीप्लाई किया इसको भी और इस साइड को भी 1/2 से, इनर साइड और आउटर साइड दोनों को मैंने 1/2 से मल्टीप्लाई किया। बस इसमें ये वाली चीज ध्यान में रखनी है कि आपको 1/2 से मल्टीप्लाई भी करना है, इसको हाफ कर देना है, ठीक है। सो अगेन यू कैन सब्स्टिट्यूट 1/2 इंटू डेड लोड इंटू लाइव लोड, ये वाला 1/2 इंटू डेड लोड इंटू लाइव लोड, ये पुट करोगे आप तो 197.4 किलोमीटर आ गया। तो दिस इज योर सपोर्ट नेक्स्ट टू द एंड सपोर्ट। लास्ट कौन सा बचा, शेयर फोर्स एट ऑल द इंटीरियर सपोर्ट, बाकी सारे इंटीरियर सपोर्ट में कितना रहेगा, 0.5 डेड लोड में मल्टीप्लाई कर दीजिए और 0.6 लाइव लोड में मल्टीप्लाई कर दीजिए। सो देखिए 0.5 मैंने डेड लोड वाले के संग डब्ल्यू एल के संग किया है
और 0.6 W लाइट लोड वाली की संख्या है WL, ठीक है। तो 0.5 और 0.6 मल्टीप्लाई करेंगे, यू आर गेटिंग 184.8। सो इनमें से देख लीजिए मैक्सिमम शेयर फोर्स कितना आ रहा है, ये आ रहा है 142, ये आ रहा है 197 और ये आ रहा है 184। तो मेरे ख्याल से ये वाला मैक्सिमम है, सो मैक्सिमम शेयर फोर्स इज 197.4। सो आई हैव रिटन हियर मैक्सिमम शेयर फोर्स इज 197.4 किलोन्यूटन, ठीक है। उसी तरीके से मैक्सिमम पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट जो ऊपर निकाला था वो 215 था और जो मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट था वो 248 है। ये मैंने एक साथ लिख दिया ताकि हम लोगों को आगे सॉल्व करेंगे तो इसकी जरूरत पड़ेगी, तो हम लोग यहाँ से देखते रहेंगे, ठीक है। तो पॉजिटिव है तो ऑफकोर्स स्पैन मूवमेंट है, और नेगेटिव है तो ये सपोर्ट मूवमेंट है, ये आपको ध्यान में रखना। बस यहाँ पर तक का आपका मेन डिजाइन यहाँ पर तक का थी, बिकॉज ये यही आपको टेबल से रीड आउट करना था, ठीक है। अब जो डिजाइन होगी आगे हम फॉलो करेंगे वो सारा का सारा उसी पैटर्न में करेंगे जैसे कि हम लोगों ने पहले डिजाइन की हुई है। सो अब हम लोगों को क्या चाहिए, हम लोगों को अब चाहिए लॉन्गिट्यूडनल रेनफोर्समेंट, मतलब कैसे हम लोग इसमें एरिया ऑफ स्टील निकाल सकते हैं, मतलब लॉन्गिट्यूडनल और लेटरल रेनफोर्समेंट किस तरीके से निकाल सकते हैं वो आपको बता देता हूं। सो दिस विल बी योर स्टेप नंबर 3, हाउ टू फाइंड द लॉन्गिट्यूडनल रेनफोर्समेंट, राइट। तो अगेन यू कैन सी दिस फॉर्मुला, एमयू लिमिटिंग इक्वल्स टू 0.36 एक्सयू मैक्स अपॉन डी, 1 माइनस 0.42 एक्सयू मैक्स अपॉन डी इनटू बीडी स्क्वायर। 0.36 FCK, ये हम लोगों ने पहले फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, लेकिन अगर आपको ये फॉर्मूला ध्यान नहीं है और आप डिजाइन करें कंटिन्यूस बीम, सो यू कैन डायरेक्टली गो टू एनेक्सर जी पेज नंबर 96 ऑफ IS 456-2000। तो मैं इस पे आपको ले चलता हूँ पेज नंबर 96 एनेक्सर जी। सो हियर इट इज 96, यस दिस इज 96, ठीक है। ये है एनेक्सर जी, लिखा है मूवमेंट ऑफ रेजिस्टेंस फॉर रेक्टेंगुलर एंड टी सेक्शंस, ठीक है। इसमें आपको गिवन है जो मैं फॉर्मूले की बात कर रहा हूं, ये देखिए इधर पे, ठीक है। सो दिस इज फॉर रेक्टेंगुलर सेक्शन, हम लोग रेक्टेंगुलर बीम ही डिजाइन कर रहे हैं, रेक्टेंगुलर सेक्शन ही डिजाइन कर रहे हैं। सो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है 0.36 वाला, ये देखिए ये फॉर्मूला मैंने यहां पर नोट किया हुआ है, याद कर लीजिएगा आप लोग, इस पेज में आपको एनएक्सएस जी पे है बेसिकली, एनएक्सएस जी से आप लोग ये निकाल सकते हैं। तो एमयू लिमिटिंग निकालना है आपको, लिमिटिंग मूवमेंट निकालना है, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को लिमिटिंग मूवमेंट्स और अल्टीमेट मूवमेंट और ये क्या चीजें होती हैं आप लोगों को पता है, ठीक है, क्योंकि हम लोग लास्ट सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं। सो एमयू लिमिटिंग का फॉर्मूला वैसे तो आप लोगों को याद होना चाहिए, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कोड से देख सकते हैं, ठीक है। So, हम लोगों को क्या फाइंड करना है, लॉन्गिट्यूडनल रेनफोर्समेंट, मतलब ए एस टी फाइंड आउट करना हम लोगों को, एरिया ऑफ स्टील। रेनफोर्समेंट क्या होता है, स्टील तो होती है, ए एस टी फाइंड आउट करना हम लोगों को, ठीक है। सो लेट अस सी हम लोगों के पास क्या क्या वैल्यूज है इसमें। सो विल फाइंड लिमिटिंग मूवमेंट, अगर हम लोगों को लिमिटिंग मूवमेंट पता चल जाएगा तो हम लोग ये पता कर सकेंगे कि मतलब ये डबली रेनफोर्स है, सिंगल रेनफोर्स है, किस तरीके की बीम ये डिजाइन करना है, ठीक है। लेट अस सी, 0.36 ये आ जाएगा XU max upon D, तो K equals to X equals to KD, याद है आपको XU equals to KD हम लोग यूज करते थे, ठीक है। तो वही वैल्यू मैंने यहाँ पर यूज की है, XU upon D equals to K, K की वैल्यू क्या होती थी 4Fu 415 प्लस 0.48 होती थी, आपको देखना है तो पेज नंबर 70 के 38.1 पे देख सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से आपको याद होगी कि 4Fe 415 के लिए कितनी थी, Fe 250 के लिए कितनी थी, Fe 500 के लिए कितनी थी, ठीक है। सो Fe 415 के लिए ये वैल्यू थी 0.48, ठीक है। मैं दोबारा से एक्सप्लेन, मतलब मैंने आपको पेज नंबर बता दिया, आप जाके देख सकते हैं, बट देन मैं आपको फिर इतना टाइम यूटिलाइज नहीं कर पाऊंगा उसमें। सो हियर इट इज 0.48, तो XU max upon D is 0.48, ठीक है। तो वी पुट कर दो XU max upon D को 0.48, 1 माइनस 0.42 तो सेम रहेगा, XU max upon D अगेन 0.48, B is 250 जो हमने अज्यूम किया था, डी इफेक्टिव डेप्थ जो आई थी 450 स्क्वायर इंटू एफ सी के M28 ऑफ 20। सो बाई यूजिंग दिस फॉर्मूला एंड कैलकुलेटिंग वी विल बी गेटिंग 139.6 इंटू 10^6 न्यूटन mm, ठीक है। अब ये अगर मैं इसको किलो न्यूटन मीटर में लिखूंगा तो इसको डिवाइडेड 10^6 से कर दूंगा तो इट विल बी 139.6 किलो न्यूटन मीटर, तो आप वो कन्वर्ट कर सकते हैं, नो बिग इश्यूज, ठीक है। 10^6 में रखा हुआ मैंने, जस्ट कि आप कन्वर्ट करना चाहो तो कन्वर्ट कर सकते हो, किलोमीटर मीटर पे चेंज किया जाएगा। सो यू नो दैट मोमेंट, लिमिटिंग मोमेंट इज 139, ठीक है।
यहाँ तक आपके समझ में आ गया कि लिमिटिंग मूवमेंट कितना है। लिमिटिंग मतलब कि ये लिमिट है इसकी, ये मैक्सिमम, ये जो मूवमेंट है इसका लिमिटिंग मूवमेंट है। नाउ व्हाट विल डू, विल डिजाइन रेनफोर्समेंट एट स्पैन। देखिए दो जगह पे आपको रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ेगी, एक तो स्पैन पे करनी पड़ेगी और एक सपोर्ट पे करनी पड़ेगी। तो स्पैन पे आपको पता है पॉजिटिव बेंडिंग मूवमेंट होता है और सपोर्ट पे आपको नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट होता है। तो देख लेते हैं स्पैन वाला मूवमेंट कितना था हमारा। एट स्पैन मूवमेंट पॉजिटिव बेंडिंग मूवमेंट वॉज 215.6 किलोमीटर मीटर। ये यूज करके देख लेते हैं अल्टीमेट मूवमेंट कितना था 215.6 और मूवमेंट लिमिटिंग मूवमेंट कितना है 139। तो ये 215 है, ये 139 है। तो लिमिटिंग मूवमेंट जो हमारा मूवमेंट है, जो हमारा मूवमेंट जनरेट हुआ है वो लिमिटिंग मूवमेंट से ज्यादा है ना। तो अगर ये ज्यादा होता है तो आपको पता होगा कौन सी कंडीशन लगती है। सो इट इज अ डब्ल्यू वी हैव टू डिजाइन अ डब्ल्यू रेनफोर्स सेक्शन। तो डब्ल्यू रेनफोर्स भी हम लोगों को प्रोवाइड करनी पड़ेगी क्योंकि जो हमारा लोड है अल्टीमेट मूवमेंट जो आ रहा है वो लिमिटिंग मूवमेंट से ज्यादा आ रहा है। ठीक है, अगर हमारा ये लिमिटिंग मूवमेंट से कम होता, मतलब जितना हमारी लिमिट है, जितना हम झेल सकते हैं उससे कम होता, तो हम सिंगली रेनफोर्स डिजाइन करते हैं। बट ये इतना ज्यादा है 215 है और हमारा ये 139 पे लिमिट हो रहा है। लिमिटिंग 139 है और 215 हमारा मूवमेंट है एट दिस स्पैन, मतलब मैक्सिमम जो है वो 215 है। सो विल डिजाइन द डब्ल्यू रेनफोर्स सेक्शन। ये आपकी कंडीशन पता है कि जब मूवमेंट इससे ज्यादा आता है तो डब्ल्यू रेनफोर्स सेक्शन डिजाइन करना होता है। अगेन टू फाइंड दिस, अब हम लोगों को यहाँ से AST 1 फाइंड करना है, एरिया ऑफ स्टील 1 फाइंड करना है। ठीक है, AST, तो डब्ल्यू रेनफोर्समेंट में आपको याद होगा तीन चीज हम लोग निकालते थे, एक तो AST 1 निकालते थे, एक AST 2 निकालते थे। मैं आपको नोट कर लेता हूँ, एक तो आप AST 1 निकालते थे, एक AST 2 निकालते थे और एक एरिया ऑफ स्टील एंड कंप्रेशन निकालते थे AST, क्योंकि डब्ल्यू रेनफोर्समेंट तो कंप्रेशन साइड पे भी रेनफोर्समेंट है। तो ये तीनों चीजें निकालनी है। तो पहली वाली चीज आप निकाल सकती है AST 1 इस फॉर्मूले से। अब ये फॉर्मूला आपको मेरे ख्याल से याद होगा, मूवमेंट मूवमेंट का फॉर्मूला है 0.87 FI AST 1 D माइनस 1 by AST FI BD FC। अगर नहीं याद है तो आप एनेक्सर जी पे फिर से वहीं चले जाइए, सेम उसी एनेक्सर पे। इसमें अगर आप आएंगे तो यहाँ पर लिखा है, देखिए हियर इट इज रिटन, ये वाला फॉर्मूला, ये देखिए जो बी पे दिया हुआ है। इफ द वैल्यू ऑफ XU/D इज लेस देन द लिमिटिंग वैल्यू, ठीक है, XU/D की वैल्यू अगर लिमिटिंग वैल्यू से कम आती है तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। सो लिमिटिंग वाले के लिए हमने ये वाला फॉर्मूला यूज किया था। नाउ दिस XU/D आप कैलकुलेट करके देख लीजिए इस फॉर्मूले से, अगर इससे कम आता है तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। जो कि ऑफकोर्स हमारा कम ही आ रहा है, लिमिटिंग से कम आ रहा है, तो ये वाला फॉर्मूला हम लोग यूज करें 0.87 FI। ठीक है, दिस फॉर्मूला, ये देखिए मैंने यहाँ पर सेम फॉर्मूला लिखा हुआ 0.87 FI डी माइनस AST 1 FI BD FC के। तो AST 1 हम लोगों को इस फॉर्मूले से फाइंड आउट करना है। तो AST 1 ही एक ऐसी वैल्यू जो हमें नोन नहीं है, बाकी सब नोन है। MU आपको पता है जो है, MU को मैं लिमिट कर दूंगा लिमिटिंग मूवमेंट पे, जो हमारा लिमिटिंग मूवमेंट है वो 139.68 है। ठीक है, तो MU मैं क्या यूज कर रहा हूँ यहाँ पर, लिमिटिंग मूवमेंट यूज कर रहा हूँ जिसको मैं लिमिट कर सकता हूँ। 0.87 आपको पता है FY FE 415 होगा, AST 1 नोन नहीं है, ये आपको निकालना है। डेप्थ इज 450 गिवन है, 1 माइनस AST 1 अगेन FI 415 B इज 250 विद डेप्थ 450 और कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ 20। ये सब आपको पता है, AST 1 आपको निकालना है। आप से सिंपल कैलकुलेशन करेंगे कैलकुलेटर में तो यू विल गेट AST 1 इक्वल्स टू 1077 mm². ठीक है, तो AST 1 तो आपको निकला है, एरिया ऑफ स्टील 1। अब दूसरी चीज आपको क्या निकालनी है, AST 2। ठीक है, अब AST 2 निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, AST 2 वो वाला होता है जो आपका मूवमेंट, जैसे आपको याद होगा कि मैंने बताया था अगर 200 का हमारा मूवमेंट है, ठीक है, और लिमिटिंग मूवमेंट 150 है, तो हमारा तो 200 में से 150 तो जो है वो बीम झेल लेगी, लेकिन जो 50 का है वो झेलने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, डब्ल्यू रेनफोर्स बीम बनानी पड़ेगी। मतलब जो 150 तक का है वो तो कौन झेल लेगी, सिंगली रेनफोर्स बीम झेल लेगी, लेकिन जो बचाओ 50 है, 50 मूवमेंट, उसके लिए आपको डब्ल्यू रेनफोर्स सेक्शन प्रोवाइड करना पड़ता है, बीम डब्ल्यू रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ती है, कंप्रेशन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ती है बेसिकली। ठीक है, तो उससे आप लोग निकालेंगे ASC, तो ASC भी आप लोग निकाल सकते हैं इससे, देख लीजिए डब्ल्यू रेनफोर्स, सो ASC विल ऑल्सो बी देयर। तो ये भी, ये आपका गिवन है पेज नंबर, सेम पेज नंबर 96, G 1.2 पे आएगी, G का 1.2 सेक्शन विद कंप्रेशन रेनफोर्समेंट लिखा हुआ है,
ये देख लीजिए सेक्शन विद कंप्रेशन एनफोर्समेंट में जो फॉर्मूला गिवन है दैट इज योर दिस फॉर्मूला. तो कंप्रेशन रेनफोर्समेंट तो एम यू माइनस एम यू लिमिटिंग इक्वल्स टू एफ सी के एस सी डी माइनस डी डैश. ये आपको फॉर्मूला शायद ध्यान में होगा, नहीं तो यहाँ पर ये ऑलरेडी गिवन है. तो यहाँ से हम लोग निकाल देते हैं. देखिए फॉर कंप्रेशन रेनफोर्समेंट एम यू माइनस एम यू लिमिटिंग, मतलब एम यू कितना था हमारा 215 था, लिमिटिंग मूवमेंट 139 है, तो इतना तो हमारा ये झेल सकती है. लेकिन जो बचा हुआ मूवमेंट है वो किसको झेलना है, डब्ल्यू रेनफोर्स सेक्शन को झेलना है. ठीक है, तो इसलिए हमने डब्ल्यू रेनफोर्स बनाया कंप्रेशन वाले में. तो ये फॉर्मूला सेम लिख दिया मैंने, ये आपको पता था एम यू 215.6, एम यू लिमिटिंग 139, एफ एस सी आपको नहीं पता है, ए एस सी आपको निकालना है ऑलरेडी, डी आपको पता है 450, और डी डैश होता था आपका कवर की डेप्थ होती थी, तो ये नॉमिनल कवर डेप्थ 50 होगी, मतलब ऑन द कंप्रेशन साइड है ना 50 होगी. तो आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपको एफ एस सी की जरूरत पड़ेगी. ठीक है, अब ये एक टास्क हो जाता है कि एफ एस सी कैसे फाइंड आउट करें. एफ एस सी फाइंड आउट करने के लिए पहले एप्सिलॉन एस सी मतलब स्ट्रेन फाइंड आउट करना पड़ेगा. ये स्ट्रेस है, आपको स्ट्रेन पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा सिंपली. तो ये आपने पहले भी किया हुआ है एक बार, आप देख लीजिए आप स्ट्रेन कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं. यहाँ पर कोड में फॉर्मूला भी गिवन है फॉर एफ एस सी कॉरस्पॉन्डिंग टू द स्ट्रेन. एफ एस सी की वैल्यू जो है कॉरस्पॉन्डिंग टू द वैल्यू ऑफ अ स्ट्रेन दैट इज 0.035 इनटू एक्स यू लिमिटिंग माइनस डी डैश अपॉन एक्स यू मैक्स. तो इस फॉर्मूले को आप पुट कर दें तो इससे आपकी स्ट्रेन की वैल्यू आ जाएगी. तो देखिए एप्सिलॉन एस सी की वैल्यू 0.035 एक्स यू मैक्स माइनस डी डैश एक्स यू मैक्स. तो आपको पता है कि यू नो दैट एक्स यू मैक्स अपॉन डी इज 0.48, अभी ऊपर बताया था मैंने. तो एक्स यू मैक्स कितना हो जाएगा, एक्स यू मैक्स इक्वल्स टू 0.48 इनटू डी, डी इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई कर लेंगे, डी इज 450, सो एक्स यू मैक्स इज कमिंग 216. यहाँ सब्सिट्यूट कर दीजिए 216, यहाँ पर सब्सिट्यूट कर दीजिए, डी डैश 50 है आपका. सो यू विल कैलकुलेट एंड गेट एप्सिलॉन एस सी 2.68 इनटू 10 टू द पावर माइनस 3. ठीक है, और ये स्ट्रेन है, कोई यूनिट होगी नहीं इसकी, 2.68 × 10⁻³. अब आपको क्या करना है, इस स्ट्रेन के कॉरस्पॉन्डिंग ये स्ट्रेंथ निकालनी है एफ एस सी, मतलब कॉन्क्रीट की कितनी स्ट्रेंथ है ये आपको निकालनी है. ठीक है, आपको स्ट्रेन पता चल गया, इसकी कॉरस्पॉन्डिंग स्ट्रेस निकालना है आपको या फिर स्ट्रेंथ निकालनी है. तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके पेज नंबर 70 में जाना पड़ेगा ऑफ एंड फिगर 23 फॉर एफ एस सी. तो पेज नंबर 70 पे हम लोग चलते हैं, पेज नंबर 70. सो यस दिस इज योर पेज नंबर 70. ठीक है, ये पेज नंबर 70 है, इसमें आपको ये वाले टेबल पे देखना है आपकी एप्सिलॉन एस सी मतलब स्ट्रेन की वैल्यू आ गई है आपको, उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको स्ट्रेस की वैल्यू निकालनी है. तो देख लीजिए आपकी स्ट्रेन की वैल्यू कितनी आई है, स्ट्रेन की वैल्यू आई है 2.68 × 10³ माइनस 3, माइनस 3 को मैं इसको हटाऊंगा तो 0.0026 आएगा. ठीक है, तो 0.0026 कहां पर है, देखिए ये वैल्यू आपकी देखिए 0.002 है और 0.0026 करीब करीब यहाँ पर होगा, 0.0026 यहाँ पर होगा. इसके कॉरस्पॉन्डिंग आप देख लीजिए किसकी वैल्यू, ये वाली वैल्यू यहां पर कुछ, इसको आप ऐसे ले लीजिए मतलब इसको ऊपर ले लेंगे यहां पर तक का. तो इस वाले ग्राफ के कॉरस्पॉन्डिंग देखिए कुछ वैल्यू आएगी इधर पे, मतलब ये यहां पर आ रही है 0.85 FY है और हमारा कुछ जिससे नीचे आ रहा है, लेट अस से 0.83 आ रहा है. तो 0.26 के कॉरस्पॉन्डिंग जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, 0.83 करीब आ रही है FY. तो देखिए मैंने क्या लिखा है, एफ एस सी विल बी 0.83 टाइम्स FY. तो सिंपल है, एफ एस सी आप यहाँ से निकाल लेंगे तो 0.83 इंटू FY इज 415. आप इसको कैलकुलेट करके यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, उसके कॉरस्पॉन्डिंग इस वाले सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ASC बचेगा, ASC आप निकाल लीजिए. तो सब्स्टिट्यूट इन द अबव इक्वेशन ASC इज कमिंग 788 mm². तो ए एस सी क्या है, एरिया ऑफ स्टील इन कंप्रेशन, जो कि कंप्रेशन वाली साइड पे लगेगी रेनफोर्समेंट. सो दिस इज कमिंग 788 mm². ठीक है, दो चीज निकल गई, ए एस टी वन निकल गया, ए एस सी निकल गया. नाउ नेक्स्ट इज योर ए एस टी टू. अब ए एस टी टू निकालने का फॉर्मूला मेरे ख्याल से इसमें दिया होगा, नहीं तो आप लोगों को पता होना चाहिए. उसमें नेक्स्ट जी पे जाते हैं, नेक्स्ट जी 90
ठीक है, ये देखिए आपको लिखा हुआ है कि टोटल स्टील विल बी AST1 प्लस AST2, ठीक है, तो AST2 यहाँ पर दिया है ASC अपॉन FSC अपॉन 0.87 FI, यहाँ पर मैंने यूज किया हुआ, देखिए ASC FSC अपॉन 0.87 FI, तो सब कुछ आपको पता है, ASC आपको पता है 788 अभी निकाला आपने, FSC ये निकला हुआ FSC 0.83 टाइम्स FI जो हमने ग्राफ से कैलकुलेट किया था, 0.87 इंटू FI, ये FI के टर्म में इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि FI से FI कैंसिल हो सकता है, ठीक है, सो आप चाहे तो 415 यहाँ पर पुट कर दो, यहाँ पर 415 कर दो, बात तो एक ही है, कैंसिल हो जाना उसमें, सो यू विल कैलकुलेट दिस और एरिया ऑफ स्टील आ रहा है 752 mm square, तो टोटल एरिया ऑफ स्टील कितना जाएगा, AST1 प्लस AST2, AST1 था 1077, AST2 अभी हमने कैलकुलेट कर लिया 752, इन दोनों को ऐड करोगे तो टोटल एरिया ऑफ स्टील एंड टेंशन कितना आएगा 1829, और ASC मतलब एरिया ऑफ स्टील एंड कंप्रेशन कितना आ रहा था 788, तो हमने लिख दिया 788 mm इन कंप्रेशन, तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है, एट दी स्पैन तो टेंशन रेनफोर्समेंट जो आ रही है वो कितनी है 1829 mm square और ASC जो आ रहा है वो आ रहा है 780, ठीक है, तो एरिया निकल गया, नंबर ऑफ रेनफोर्समेंट निकाल सकते हैं, तो सिंपल नंबर ऑफ रेनफोर्समेंट आपको निकालना आता है, मैं यूज कर रहा हूँ 6 रेनफोर्समेंट और 20 mm डाई टेंशन रेनफोर्समेंट, देखिए ये मेन रेनफोर्समेंट है तो आप 16 mm से ऊपर की यूज कीजिएगा, ठीक है, तो आपके ऊपर आप 16 mm 20 24 mm कितना भी यूज कर सकते हैं, तो 16 mm यूज करेंगे तो ज्यादा रेनफोर्समेंट लगेंगी और 24 mm करेंगे तो थोड़ी कम हो जाएगी, तो मैंने इसको 20 mm ले रखा है, ठीक है, तो आप देख लीजिए अगर मैं n इंटू पाई बाई 4 इंटू डी स्क्वायर मतलब जो डायमीटर है उसको करता हूँ तो दिस इज कमिंग पाई बाई 4 इंटू 20 स्क्वायर, सो 314 इंटू 6 कर रहा हूँ मैं, कितना आ रहा है 1884 mm स्क्वायर और मेरा कितना था 1829, तो ठीक है अगर मैं 5 लूंगा तो ये शायद 1829 से कम आ जाएगा, तो मैं कम एरिया ऑफ स्टील तो नहीं प्रोवाइड कर सकता हूँ बट ज्यादा कर सकता हूँ, ठीक है, तो इसलिए मैंने 6 ले लिया, तो 6 into 314 is 1884 mm square, ठीक है, तो मैंने ये देखिए 1829 चाहिए था मुझे, मेरा कितना आ गया 1884, थोड़ा सा ज्यादा आ गया, कुछ mm ज्यादा आ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता इतना ज्यादा, तो मैंने 6 reinforcement लिया, उसी तरीके से compression में देख लीजिए 3 of 20 mm diameter, ठीक है, तो ये मैंने कैसे लिया 3 of pi by 4 into 20 square is 3 of 314, this will give you 942, अभी कितना है 752 है और ये आ गया 942 mm square, तो 942 आप यूज कर सकते हो 3, क्योंकि अगर आप मैं इसको 2 से करूंगा तो ये 600 समथिंग आएगा जो कि 752 से कम हो जाएगा, तो मुझे 752 तो से तो ज्यादा ही प्रोवाइड करना पड़ेगा ना एरिया ऑफ स्टील, तो इसलिए मैं 3 रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर रहा हूं जो कि 942 आ रहा है, तो सिंपल है आपको पता चल गया, स्पैन में आपको अब क्या करना है, स्पैन वाली जगह पे टेंशन रेनफोर्समेंट जो लगनी है आपकी वो 6 रेनफोर्समेंट लगनी है 20 mm डायर की, और जो कंप्रेशन जोन में रेनफोर्समेंट लगनी है वो 3 रेनफोर्समेंट लगनी 20 mm डायर, ठीक है, ये अभी हम डायग्राम से आगे क्लियर कर देंगे, तो स्पैन से तो निकाल लिया हम लोगों ने कितनी रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करनी है, सेम वही स्टेप आप लोगों को फॉलो करना है सपोर्ट के लिए, अब सपोर्ट पे कौन कौन सी रेनफोर्समेंट लगेगी, सपोर्ट पे मूवमेंट देखिए कितना था 248.6 किलोमीटर मीटर, यहाँ देख लीजिए फिर से मैंने मार्क किया था, ये देखिए नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट एट सपोर्ट मूवमेंट विल बी 248.2 किलोमीटर मीटर, ठीक है, अब इसको भी सेम इसी पैटर्न में डिजाइन करना हमने, सो दिस इज 248.6 किलोमीटर मीटर, MU लिमिटिंग 139 था, तो अगेन ये फिर से एक्सीड कर गया MU लिमिटिंग को, तो ये भी W रेनफोर्स की तरह आपको डिजाइन करना है, ठीक है, तो W रेनफोर्स की तरह करना है, तो AST1 का तो फॉर्मूला यही रहेगा, ये वाला फॉर्मूला, इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं होंगे, सब कुछ सेम है, तो ये तो AST1 तो सेम ही आ रहा है 1077, तो इसलिए मैंने कैलकुलेट नहीं किया, यहाँ पर डायरेक्टली लिख दिया AST1 is 1077 mm square same as earlier, ठीक है, AST1 तो सेम ही रहेगा, लेकिन क्या चेंज हो जाएगा, ASC के लिए चेंज हो जाएगा, तो ASC के लिए भी हम यही वाला प्रोसीजर फाइंड आउट करेंगे, क्या था हमारा ASC का, ये फॉर्मूला था MU माइनस MU लिमिटिंग, चेंज क्यों हो रहा है, क्योंकि MU चेंज हो गया, ये पहले 215 था, अब हमारा हो गया 248, तो यहाँ पर आप 248 सब्स्टिट्यूट कर लीजिए, अपनी नोटबुक में आप लोग इसको सॉल्व करके देखिएगा, ठीक है, ये मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, बस चेंज इतना ही हो रहा है, MU की जगह पर 248 हो जा रहा है, यहाँ पे 248 हो रहा है, बाकी सारी चीजें सेम है, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग ESC की वैल्यू चेंज हो जाएगी, जो भी आएगी उसकी कॉरस्पॉन्डिंग आप पेज नंबर इतने पे देखेंगे, FSC की वैल्यू निकालेंगे, FSC यहाँ सब्स्टिट्यूट करेंगे, उससे ASC निकल आएगा, ठीक है, तो सेम स्टेप फॉलो कीजिएगा, मैं यहाँ पर कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट आंसर्स आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, तो इसका ASC आ गया है 550 mm square, सेम वही स्टेप आप लोग दोबारा से रिपीट कर लीजिएगा, ठीक है, और ASC2 फिर से ये वाला फॉर्मूला आप यूज कीजिएगा, ये वाला फॉर्मूला ASC अपॉन FSC, क्योंकि ASC की वैल्यू चेंज हो गई तो AST2 भी चेंज हो जाएगा, यहाँ पर 752 आ रहा था, यहाँ पर अब आ गया 525 mm square, ठीक है, तो AST1, ASC और AST2
एट द सपोर्ट एनफोर्समेंट भी हम लोगों ने निकाल लिया तीनों चीजें और एएसटी ओवरऑल एएसटी कितना होता है एरिया ऑफ स्टील टोटल एट द सपोर्ट विल बी 1077 प्लस एएसटी 2 एएसटी 1 प्लस एएसटी 2 दिस विल गिव अ 1062 एमएम स्क्वायर और एएससी 525 सॉरी एएससी 550 तो 550 यहां पर लिख लिया मैंने इसमें भी रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर दीजिए 6 ऑफ 20 एमएम डाया 6 ऑफ 24 एमएम डाया इज 1884 ठीक है ये 1602 था मैंने 1884 यूज कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं 5 यूज करता हूँ तो शायद ये इससे कम हो जाएगा आप चेक कर लीजिए 5 रेनफोर्समेंट में नहीं आ रहा था तो मैंने 6 यूज कर लिया वो आपके ऊपर अगर आप 16 एमएम की यूज करते हैं तो शायद ये 7 या 8 रेनफोर्समेंट में जाता तो आप ये डिजाइनर के ऊपर कितनी एमएम की बार यूज करना होगा उसी तरीके से 550 है और मैं यूज कर रहा हूँ 2 बार ऑफ 20 एमएम 2 बार क्यों यूज किया देखिए 2 इंटू 314 मतलब 5 बाई 4 इंटू 20 स्क्वायर इज 314 तो 2 इंटू 314 इज 628 ठीक है और ये कितना है 525 तो इससे तो ज्यादा ही है तो मैं 2 रेनफोर्समेंट यूज कर रहा हूँ ऊपर वाले में मैंने 3 क्यों यूज किया था यहाँ 3 क्यों यूज किया था क्योंकि यहाँ हमारा एएससी था 788 अगर मैं इसको 2 से मल्टीप्लाई करता तो ये 600 समथिंग आता जो कि इससे कम था मैं नहीं ले सकता था इसको बट इस वाले केस में ले सकता हूँ 628 में ले सकता हूँ बिकॉज मेरा ऑलरेडी 550 है 550 से तो ऊपर ही ले रहा हूँ हम सेफ तो यहाँ पर मेरी टेंशन जोन पे जो रेनफोर्समेंट हो गई 6 से ऑफ 20 एमएम डाया हो गई और 2 ऑफ 20 एमएम डाया हो गई हमारी कंप्रेशन जोन पे सिंपल ठीक है तो आपकी रेनफोर्समेंट एट स्पैन और रेनफोर्समेंट एट सपोर्ट दोनों आपको पता चल गया ठीक है तो रेनफोर्समेंट ये ध्यान रखिएगा मैं आपको डिजाइन करते वक्त ये बताऊंगा उसमें तो मतलब डिटेलिंग करते वक्त हम लोग इसको नोटिस करेंगे ठीक है अब देखिए ये तो मेन रेनफोर्समेंट हो गई अब हम लोगों को शेयर रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ेगी क्योंकि हमारा आपको आपको पता है कि आप लोगों को स्टीरअप्स भी प्रोवाइड करने पड़ते हैं राइट वही सेम डिजाइन है अब तो सारा का सारा वही चीज चल रहा है तो जो वी अल्टीमेट था हमारा वो 197.4 था देख लीजिए मैंने यहाँ पर लिखा था ऊपर ये देखिए मैक्सिमम शेयर फोर्स 197.4 तो इसके हिसाब से मैं डिजाइन कर रहा हूँ तो वी यू कितना है 197.4 है किलो न्यूटन में तो 197400 न्यूटन में मैंने लिख दिया नाउ यू कैन गो टू पेज नंबर 72 एंड क्लॉज नंबर 40.1 तो आपको पता है कि नॉमिनल शेयर स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है ये इसमें गिवन है फॉर्मूला याद ना हो तो इस पेज पे चले जाना आप लोग नॉमिनल शेयर स्ट्रेस का फॉर्मूला टाउ वी इक्वल्स टू वी यू ओपन बी डी होता है तो वी यू आपका निकला हुआ अल्टीमेट शेयर फोर्स निकला हुआ है बी 250 है डेप्थ 450 है तो इसके हिसाब से टाउ वी नॉमिनल शेयर स्ट्रेस 175 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर आएंगे ठीक है और इसको हम कंपेयर करते थे टाउ सी से डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट से ठीक है तो उसके बाद हमें पता चलता था कि हमें शेयर रेनफोर्समेंट चाहिए कि नहीं चाहिए ये सेम डिजाइन है जो हम लोगों ने शेयर निकालते हुए किया था तो अगर आपको टाउ सी का फॉर्मूला निकालना है तो आप तो पेज नंबर 73 पे जा सकते हैं ठीक है फॉर डिजाइनिंग द डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट टाउ सी तो टाउ सी की वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या जरूरत पड़ती है ये मैं आपको दिखाई देता हूँ आप अगर भूल गए हो तो पेज नंबर 73 पे मैं आपको ले चलता हूँ पेज नंबर 73 तो शेयर डिजाइन शेयर स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट मतलब टाउ सी की वैल्यू आपको निकालनी है तो टाउ सी की वैल्यू किस पे डिपेंड करिए 100 इंटू एएस अपॉन बीडी मतलब की परसेंटेज ये बेसिकली क्या है परसेंटेज ऑफ स्टील है ना तो परसेंटेज पे डिपेंड कर रही है और कौन सा ग्रेड है हमारा M20 ग्रेड है तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोगों को वैल्यू निकालनी पड़ेगी कुछ ना कुछ तो मैं पहले ये वैल्यू पता करनी पड़ेगी 100 अपॉन ए एस इंटू बी डी कितना है ठीक है मैंने निकाला देखो पीटी मतलब कि टोटल परसेंटेज कितना आ रहा है 100 इंटू ए एस अपॉन बी डी सो 100 इंटू ए एस एरिया ऑफ स्टील आप बोलेंगे जो टेंशन में आपका रेनफोर्समेंट आया था तो कितना आया था 6 इंटू 6 ऑफ 20 एमएम आया था ना तो 6 इंटू 5 4 इंटू 20 स्क्वायर निकाल लोगे एरिया आ जाएगा बी और डी आपको पता है सो दिस इज कमिंग 1.67% तो 1.67% के कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू निकाल लो 1.67 देखिए ये आ गया 1.67 तो करीब करीब यहाँ आएगा 1.67 है ना 150 और 175 के तो मतलब कि M20 में 0.72 और 0.75 के बीच में कहीं पर वैल्यू आएगी आप इंटरपोलेट कर लेना आपको इंटरपोलेट करना आता है तो 1.62 के हिसाब से यहाँ पर कुछ 0.72 और 0.75 के बीच की कुछ वैल्यू आएगी ठीक है ये समझ में आ गया होगा आपको यहाँ पर की कुछ वैल्यू आएगी तो देख लेते हैं कितना आ रहा है इंटरपोलेट करेंगे तो आप ये आ रहा है 0.74 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर ठीक है तो आप इंटरपोलेट कर देना इसको टाउ सी की वैल्यू निकलेगी
तो आप टाउ वी और टाउ सी की वैल्यू देख लीजिए, नॉमिनल शेयर स्ट्रेस कितना है 1.75, और कॉन्क्रीट कितना झेल सकता है, शेयर स्ट्रेस कितना ले सकता है 0.74। तो कॉन्क्रीट 0.74 ले सकता है और हमारा आ रहा है 1.75, मतलब कि हमारा ज्यादा आ रहा है ना, तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, शेयर एनफोर्समेंट लगानी पड़ेगी, है ना। तो ये देख लीजिए जो हमारी कंडीशन होती थी, तो जो नॉमिनल शेयर है वो ज्यादा आ गया, जो कितना कॉन्क्रीट झेल सकता है उससे ज्यादा आ गया, तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, उसको सपोर्ट करने के लिए शेयर एनफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ेगी, मतलब हम लोगों को वर्टिकल स्टिरअप्स या फिर स्टिरअप्स लगाने पड़ेंगे उसमें, ठीक है। तो स्टिरअप्स लगाने के लिए कैसे करते हैं, वर्टिकल स्टिरअप्स हम लोग लगा रहे हैं, अगेन पेज नंबर 43, 40.4 वाली क्लॉज पे गिवन है, 40.4 क्लॉज, पेज नंबर 73 पे 40.4। अच्छा ये 40 है, 40.3, 40.4, ये देखिए डिजाइन ऑफ शेयर एनफोर्समेंट लिखा है ना। तो इफ टाउ वी एक्सीड्स टाउ सी, ये कंडीशन आ गई हमारी, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, या तो हमें वर्टिकल स्टिरअप प्रोवाइड करना पड़ेगा या फिर बेंट अप बार अलोंग विद स्टिरअप प्रोवाइड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो टाउ वी एक्सीड्स टाउ सी ये कंडीशन हो गई हम लोगों की, तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इंक्लाइंड स्टिरअप्स फॉर वर्टिकल स्टिरअप्स, ये है वर्टिकल स्टिरअप्स का फॉर्मूला, तो वर्टिकल स्टिरअप वी यू एस हम लोगों को निकालना पड़ेगा। ये फॉर्मूला आपने आपको शायद ध्यान भी होगा, VUS equals to 0.87 FI into ASV, ASV से लिखा है क्योंकि शेयर एनफोर्समेंट का एरिया है, ठीक है, into D upon SV, V मतलब जहां पर भी है वो शेयर से मतलब उसका, तो ASV लिखा है तो एरिया ऑफ शेयर एनफोर्समेंट, ठीक है। तो VUS निकाल लीजिए, मतलब कि वर्टिकल स्टिरअप्स कितना होगा, सो VUS इज VU माइनस tau C BD, मतलब जितना कि जितना हमारा था 1974 था, और अभी कितना आ गया कॉरेस्पॉन्डिंग दिस tau c के corresponding कितना आ गया v shear force, इसको हम निकालेंगे 0.74 into 250 into 450, तो v minus v मतलब जितना बचा हुआ आएगा उसके लिए हम लोग शेयर स्टिरअप, देखिए 1974 तो हमारा था ही, 1974 00 तो हमारा न्यूटन था ही, और इसके हिसाब से कितना न्यूटन आ गया यह आप कैलकुलेट कर लेंगे कॉन्क्रीट का, तो इतना था, इतना कॉन्क्रीट झेल सकता है, तो बचा हुआ कितना है 1140 4150, ठीक है। जस्ट अ मिनट, सो आई नीड टू पुट माय लैपटॉप ऑन चार्जिंग, ओके नाउ। तो वी यू एस मतलब जितने का आपको शेयर इन्फोर्समेंट डिजाइन करनी हो, कितना न्यूटन है, 1140 न्यूटन, मतलब इतना आपका था, इतना कॉन्क्रीट झेल सकता है, तो बचाओ कौन झेलेगा, स्टिरअप्स, तो इतने के लिए आपको डिजाइन करनी है स्टिरअप्स। तो वी यू एस आपको पता है, ये फॉर्मूला मैंने अभी आपको दिखाया था, ये देख लीजिए, ये फॉर्मूला 0.87 FI ASV into D, तो यहाँ से आप लोग क्या निकाल सकते हैं, वी यू एस आपको पता है 0.87 FI आपको पता है, ASV मतलब आप कितनी रेनफोर्समेंट प्रोवाइड, कितनी डाई की रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे उसका एरिया निकाल दीजिए, डी आपको पता है, इससे आपकी स्पेसिंग निकल जाएगी, ठीक है। सो हियर वी आर अज्यूमिंग 2 legged स्टिरअप्स ऑफ 8 mm डाया, तो 2 legged है और 8 mm डाया की, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, वी यू एस आपको पता है 0.87 आ गया, एफ वाई 415 आ गया, ए एस वी 2 legged है तो 2 × π/4 × d² डी हमने लिया 8 mm का, हमने शेयर एनफोर्समेंट लिया हुआ है, तो π/4 × d² मतलब 8² × 450 अपॉन एस वी, तो इससे एस वी कैलकुलेट कर लेंगे आप, तो इट इज कमिंग 138 mm, ठीक है, तो 138 mm स्पेसिंग आ गई, तो आप कैसे प्रोवाइड करेंगे, प्रोवाइड 2 legged 8 mm डाया स्टिरअप्स, वर्टिकल स्टिरअप्स एट 138 mm सेंटर टू सेंटर, तो हर एक स्टिरअप्स के बीच में कितने कितने की स्पेसिंग है, 138 mm सेंटर टू सेंटर की स्पेसिंग आपको प्रोवाइड करनी है। तो शेयर एनफोर्समेंट भी निकल आई, मतलब स्टिरअप्स भी आप लोगों ने डिजाइन कर लिया है, मेन एनफोर्समेंट भी डिजाइन कर लिया है, अब आपको एक बार लास्ट में चेक करना पड़ेगा कि जो आपने डिजाइन किया है क्या वो सही है कि नहीं, कहीं फेल तो नहीं हो रहा है ना, तो आप लोग करते हैं डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया से चेक, ठीक है, डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया से आप लोग चेक करते हैं, और ये क्राइटेरिया आपको चेक करने के लिए गिवन है पेज नंबर 38 ऑफ एंड फिगर 4, पेज नंबर 38 फिगर 4, 38 ये वाला है,
इस वाले को आपको यूज करना पड़ेगा। तो इसमें आपको क्या है, परसेंटेज टेंशन रेनफोर्समेंट है और उसके अकॉर्डिंग मॉडिफिकेशन फैक्टर निकालना है, ठीक है। तो उस फॉर्मूले में आप पुट करेंगे तो आपको निकल आएगा, मैं आपको बता देता हूँ। परसेंटेज टेंशन रेनफोर्समेंट आपको पता होगा, उसके कॉरस्पॉन्डिंग मॉडिफिकेशन फैक्टर आपको निकालना है। कैसे निकालोगे, तो चेक फॉर डिफ्लेक्शन दिस पेज नंबर, परसेंटेज ऑफ स्टील आपको पता था, पीटी 1.67 ऊपर निकाला था हमने, 1.67 यहाँ पे दिखा देता हूँ सबको। पीटी हम निकालते हैं इधर पे, ये देखिए ये वाला पीटी 1.67%, ठीक है। तो ये हम लोग यही यूज कर रहे हैं 1.67%। इसके कॉरस्पॉन्डिंग एफ एस की वैल्यू निकालनी है, देखिए एफ एस की वैल्यू है 0.58 इंटू एफ वाई एंड एरिया ऑफ स्टील रिक्वायर्ड अपॉन एरिया ऑफ स्टील प्रोवाइडेड, ये फॉर्मूला है। तो मैंने यहाँ पर वही फॉर्मूला लिखा है, 0.58 एफ वाई एरिया ऑफ स्टील रिक्वायर्ड अपॉन एरिया ऑफ स्टील प्रोवाइडेड। तो 0.58 तो ऐसे आ गया, एफ वाई 415 आ गया, एरिया ऑफ स्टील रिक्वायर्ड कितना है 1829, देखिए यहाँ पर मैंने निकाला था, ये देखिए 1829 एरिया ऑफ स्टील रिक्वायर्ड है और हम प्रोवाइड कितना कर रहे हैं 1884, है ना। तो ये दोनों वैल्यूज में यहाँ पुट कर देता हूँ, 1829 यहाँ रखा और प्रोवाइड मैंने किया 1884, सिंपल। तो इसकी कॉरस्पॉन्डिंग मेरी एफ एस की वैल्यू आ गई, जो कि क्या आई 230, ठीक है। एफ एस मेरा आ गया 230 एंड पी टी मतलब की जो टोटल परसेंटेज है वो 1.67। तो इस वाले डायरेक्ट फिगर पे चले जाइए, फिगर नंबर फोर पे, फिगर नंबर फोर पे पी टी 1.67 है और 230 का अवार्ड देखना है, 1.67 मतलब यहाँ करीब आएगा, यहाँ करीब आएगा और 230 के अराउंड देखना, मतलब 240 की लाइन ये जा रही है, तो 240 की लाइन ये है, तो 230 की कुछ यहाँ पर होगी इसके ऊपर, इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग। तो ये कुछ 1.8 है और ये 1.2 है, तो कुछ कुछ यहाँ यहाँ पे आ रही है, तो मतलब ये 1.8 और 1.2 के यहाँ यहाँ पे आ रही, करीब आप ले सकते हैं इसको 1 के अबाउट ले लीजिए, ठीक है, 0.91 1.1 1.2, हाँ करीब 1 के अबाउट ले लीजिए आप इसको, सिंपल, ठीक है। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग 0.67, इसके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर देखिएगा 230 पे, 230 के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर देखिएगा, तो मॉडिफिकेशन फैक्टर 0.8 और 1.2 के बीच में आ रहा है, तो करीब करीब 1 ले लीजिए आप मॉडिफिकेशन फैक्टर, सो मॉडिफिकेशन फैक्टर इज 1, ठीक है, सिंपल मॉडिफिकेशन फैक्टर आपका आ गया। अब डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया कैसे चेक करते हैं, पेज नंबर 37 में 23.2.1 क्लॉज पे दिया हुआ है, 37 पे, ठीक है। तो वर्टिकल डिफ्लेक्शन लिमिट, डिफ्लेक्शन लिमिट कितनी होनी चाहिए, हम लोगों ने पढ़ा था, आपको याद होगा फर्स्ट इससे पहले वाले सेमेस्टर में हमने पढ़ा था, जब जब हमारा स्पैन 10 मीटर के अंदर होता है, तो हमारा भी कितना है 7 मीटर का स्पैन है, तो हमारा कैंटिलीवर में 7 का फैक्टर लगाते हैं और सिंपली सपोर्टेड 20, बट हमारे पास क्या है, हम लोग कंटिन्यूस बीम कर रहे हैं, तो हम लोगों को 26 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सो हम लोगों का ये क्या है, वैल्यू कितनी है 26 है, अब देखिए मैंने यहाँ पर 26 से मल्टीप्लाई किया हुआ। सो एल बाई डी मैक्स मतलब ये जो रेशियो है एल अपॉन डी, मैक्सिमम रेशियो कितना आ गया 26 फॉर कंटिन्यूस, जो मैंने आपको दिखाया है ये 26 वैल्यू, ये वाली यहाँ से आपने ले ली 26 इंटू मॉडिफिकेशन फैक्टर विच इज कमिंग 1, तो 26 इंटू 1 करोगे तो 26 आ जाएगा। सो एल बाई डी मैक्स का रेशियो कितना आ गया 26, और एल बाई डी प्रोवाइडेड कितना है, जो आपने प्रोवाइड किया हुआ, तो लेंथ आपकी थी 7000 mm मतलब 7 मीटर्स और डेप्थ आपकी थी 450, तो आपका आ गया 15.5। तो जो आपका डिफ्लेक्शन है वो कितना अलाउ कर रहा है, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन 26 का अलाउ कर रहा है वो, और आपका कितना आ रहा है 15 का, तो आप सेफ हो कि नहीं हो, आप सेफ हो ऑफकोर्स, आपका जो जो आपका मैक्सिमम झेल सकता है वो 26 का है और जो आपका आ रहा है वो 15 है, तो ठीक है आप उसकी लिमिट के अंदर हो, जो डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया के हिसाब से आ रहा है 26 आ रहा है और आपका कितना आ रहा है 15 का आ रहा है, तो आपका डिफ्लेक्शन कम है, जितना जितना मैक्सिमम डिफ्लेक्शन हो सकता है उससे कम है, तो आप सेफ साइड पे हो, तो आपने जो भी अजम्पशन लिए थे, जो भी डिजाइन किया है वो आपकी करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी ये डिजाइन होती है खत्म। तो इस तरीके से लास्ट में आप लोग ये डिजाइन, ये जो डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया है इसको आप चेक कर लेंगे, सिंपल। तो यहाँ पर तक आपकी ये पूरी पूरी डिजाइन रहेगी। अब मैं आपको लास्ट में एक डिटेलिंग बता देता हूँ कि कैसे जो हमने अभी तक का डिजाइन किया वो उसमें क्या क्या चीज रहेगी, ठीक है। सो दिस इज योर डिटेलिंग ऑफ कंटिन्यूस बीम। सो इफ यू सी दिस इज योर बीम, ये आपका स्पैन है, ये भी आपका स्पैन है, ये आपके कॉलम्स हैं 1 2 3, मतलब ये कि ये एंड कॉलम है, ये नेक्स्ट टू एंड कॉलम है और ये इंटरमीडिएट कॉलम, उसी तरीके से ये एंड स्पैन है, ये इंटरमीडिएट स्पैन है, ये वाले।
तो आपकी कहाँ कहाँ पर इन्फोर्समेंट प्रोवाइड होनी थी? एक तो स्पैम में होनी थी जो यहाँ पर है, ये देखिए स्पैम में, ये स्पैम में, ठीक है। दूसरा आपको वो पॉजिटिव मेनी मूवमेंट है, तो पॉजिटिव मेनी मूवमेंट है मतलब डिफ्लेक्टेड शेप में, शेप मैंने कैसे दिखाया था आपको, ध्यान होगा ऊपर इस तरीके से डिफ्लेक्टेड होता है ना, अभी यहाँ पर बनाऊंगा तो डिस्टर्ब हो जाएगा। तो ये पॉजिटिव होता है, यहाँ पर नेगेटिव होता है, यहाँ पर पॉजिटिव होता है, यहाँ पर नेगेटिव होता है। तो जहाँ पर पॉजिटिव होता है वहाँ पर टेंशन है, मतलब कि इसमें कहाँ पर टेंशन है, नीचे की तरफ टेंशन आ रहा है, ठीक है। और सपोर्ट में टेंशन रिइंफोर्समेंट आप ऊपर की तरफ प्रोवाइड करोगे, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट है, यहाँ पर पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट। चलो मैं बना ही देता हूँ, बट कंफ्यूज मत होना, कुछ इस तरीके का बनता है ना। तो ये पॉजिटिव है और सपोर्ट में नेगेटिव है, लिख भी देता हूँ पॉजिटिव नेगेटिव, फिर यहाँ पर पॉजिटिव बीच में और यहाँ पर नेगेटिव। तो जहाँ पर पॉजिटिव है मतलब वहाँ पर टेंशन रिइंफोर्समेंट नीचे वाली साइड पर प्रोवाइड होगी, जहाँ पर नेगेटिव है वहाँ पर टेंशन रिइंफोर्समेंट ऊपर वाली साइड पर प्रोवाइड होगी। तो आप लोग देख लीजिए, जो जो हमने रिइंफोर्समेंट निकाली थी वो हमने निकाली थी एट द मिड ऑफ द स्पैन और एट सपोर्ट। तो सपोर्ट वाली ऊपर की तरफ लगेंगी क्योंकि नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट है, और मिड स्पैन वाली नीचे की तरफ लगेंगी। तो देख लेते हैं क्या क्या आया था हम लोगों को, ऊपर चलते हैं वापस एक बार। तो एट स्पैन रेनफोर्समेंट, जो स्पैन में लगनी रेनफोर्समेंट वो कितनी आई है, 6 bar ऑफ 20 mm डाई इन टेंशन जोन और 3 bar ऑफ 20 mm डाई इन कंप्रेशन जोन। तो चलते हैं नीचे, 6 bar ऑफ 20 mm डाया इन टेंशन जोन और 3 bar ऑफ 20 mm डाया इन, ये जो ऊपर यहाँ पर कहीं पे लगी होगी यहाँ पे, वो आपकी लगी है इन कंप्रेशन जोन। तो ये आपका 1-1 सेक्शन है, ये मैंने आपको कट करके नीचे दिखाया हुआ। तो देख लीजिए सिंपल, टेंशन जोन पे कितनी है, 6 bars हैं और 3 bar आपकी 20 mm डाई की कंप्रेशन जोन में है। देखिए 1-1 पे, क्रॉस सेक्शन 1-1 पे। अब क्रॉस सेक्शन 2-2 है आपका सपोर्ट पे। तो सपोर्ट पे देखिए, जो टेंशन रिइंफोर्समेंट है वो ऊपर की तरफ है और नीचे कंप्रेशन रिइंफोर्समेंट है। तो टेंशन रिइंफोर्समेंट कितनी आई थी देख लीजिए सपोर्ट पे, ये है एट सपोर्ट रिइंफोर्समेंट 6 mm 20 इन टेंशन और 2 of 20 mm इन कंप्रेशन। देख लीजिए 6 और 2 यूज किए हमने, तो 6 bar ऑफ 20 mm इन कंप्रेशन, ये इंटेंशन मतलब ये नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट है, इसके लिए हम ऊपर टेंशन प्रोवाइड करें और नीचे आ जाइए हमारी 2 reinforcement ऑफ 20 mm डायर, सिंपल, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्रोवाइड कर दोगे, यहाँ पर भी वही होगा सेम, 6 of 20 mm नीचे ये वाला आ जाएगा स्पैन वाला और यहाँ पर आ जाएगा सपोर्ट वाला, आगे जितना भी होगा सब जगह इसी तरीके से प्लेस करते जाएंगे, ठीक है। अब बचा आपका स्टीरअप्स, स्टीरअप्स कितना आया था जस्ट अभी निकाला था हमने, 2 legged 8 mm डायर स्टीरअप सेट 138 mm सेंटर टू सेंटर। तो 2 legged है, 8 mm डायर का है, 138 mm सेंटर टू सेंटर पे, सिंपल। 138 मतलब कि ये जो स्पेसिंग है 138 है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा है 8 mm डाया के हैं ये सारे के सारे, जो वर्टिकल स्टीरअप्स दिख रहे हैं आपको, शेयर रिइंफोर्समेंट दिख रही है जो वर्टिकली है। तो ये कितना रहा 8 mm एट 138 mm सेंटर टू सेंटर, ये आपने सारे सेंटर टू सेंटर प्रोवाइड कर दिए 138 mm तक। ये आपकी डिटेलिंग हो गई, ये आपका 2, ये आपका 1-1 जो है ये आपका स्पैन पे है, ये वाला देखिए ऊपर आ गए आपके 3 reinforcement 20 के और नीचे आ गए 6 reinforcement 20 mm के, 6 reinforcement नीचे आ गए और 3 reinforcement ऊपर आ गए 1-1 पे। और 2 legged है, तो ये देखिए 1 leg ये है, 1 leg ये है, इसलिए इसको 2 legged बोलते हैं। और ये आपका क्या है, वर्टिकल स्टीरअप है ऑफ 8 mm 138 mm सेंटर टू सेंटर, ये 1-1 तो हो गया। 2-2 मतलब कि सपोर्ट पे आप देख लीजिए, सपोर्ट पे ऊपर की तरफ 6 ऊपर की तरफ टेंशन जोन आ रहा है, ऊपर की तरफ टेंशन रिइंफोर्समेंट आ रही है, तो 6 in 20 mm डाया ऊपर आ रहा है और 2 of 20 mm डाया नीचे आ रहा है। तो देख लीजिए 2-2 सेक्शन पे 6 reinforcement ऊपर की तरफ आ गई और 2 reinforcement नीचे की तरफ आ गई। और ये भी क्या है, 2 legged है, तो 1 leg ये है, 1 leg ये है, 2 legged इसको बोलते हैं। और 8 mm डाया एट 138 सेंटर टू सेंटर, mm सेंटर टू सेंटर। तो ये स्पेसिंग हुई, ये इसकी डिटेलिंग है, ठीक है। ये आपका इसका प्लान है, अगर आप इसका क्रॉस सेक्शन कट करके देखेंगे तो आपको इस तरीके से दिखा देगा, सेक्शन 1-1 और सेक्शन 2-2, ठीक है। सो दिस इज योर 1-1 इज एट योर मिड स्पैन, स्पैन पे जहाँ जहाँ पर है वो इस तरीके की रिइंफोर्समेंट प्लेस करोगे, जहाँ जहाँ पर सपोर्ट है वहाँ पर इस तरीके की रिइंफोर्समेंट, ठीक है। फिर से मैं बता देता हूँ, स्पैन में पॉजिटिव है तो ये नीचे की तरफ आ रहा है और यहाँ पर नेगेटिव मूवमेंट है तो ऊपर की तरफ लगेगी टेंशन, सिंपल। उसी तरीके से यहाँ पर पॉजिटिव है तो नीचे की तरफ, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट है तो ऊपर की तरफ। तो ये आपकी डिटेलिंग हो गई, कंटिन्यूस बन गई, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा, थोड़ा लेंदी डिजाइन जरूर है बट मैं इसको चाहता था कि एक लेक्चर में मैं कवर कर लूँ, बिकॉज आप लोग इसको थोड़ा आगे जाके
प्रैक्टिस कर पाए खुद से। एक बार ये क्वेश्चन को पूरा पूरा सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, बिकॉज जब आप कैलकुलेट करते हैं तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बेटर होती है। और अपने पास IS 456-2000 कोड जरूर रखिएगा, ठीक है, वो आप ओपन करके रखेंगे इसमें आपके सामने, और जैसे जैसे मैंने डिजाइन बताया उसके हिसाब से आप लोग इसको कवर कर सकते हैं। फाइन, सो आई विल जस्ट स्टॉप प्रेजेंटिंग। तो ये वाला सेशन में आज के लिए इतना ही रखते हैं हम लोग, और किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकता है। बेटर ये रहेगा कि आप लोग एक बार इसको पूरी अपनी नोट डाउन अपनी अपनी नोटबुक में पूरा का पूरा जॉट डाउन कर लीजिएगा, पूरी कैलकुलेशंस खुद से कीजिएगा, जो कोड का जो पेज नंबर पॉइंट मैंने बताए 3 या 4 जगह पे आप लोगों को चेक करना है, वो आप लोग अगर याद है तो ठीक है, नहीं याद है वैल्यूज या फॉर्मूला तो आप डायरेक्टली कोड पे जा सकते हो। तो कोड का आप यूज करना ज्यादा से ज्यादा कोड का यूज करेंगे तो इट विल बेटर फॉर यू ऑल, क्योंकि जितना ज्यादा कोड कर पाएंगे यूज कर पाएंगे उतनी जल्दी आप एग्जाम में उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। सीधे कोड से क्या देखना आपको, आपको फॉर्मूला देखना है, आपको वैल्यू पुट करते जाना है, ठीक है। सो दिस इज अ बिट लेंथी प्रोसेस, लेंथी क्वेश्चन है ये, बट क्या है कि है इजी, ठीक है। आपको अगर कोड यूज करना आता है तो आप बहुत जल्दी इस क्वेश्चन को कर सकते हो, तो इट विल टेक हार्डली 10-15 मिनट्स आप लोगों को अगर करेंगे तो, और ये आएगा आपको पूरा का पूरा अगर आता है तो दिस विल बी कवरिंग लाइक 10 मार्क्स पूरा, है ना। तो 100 मार्क्स के पेपर में 10 मार्क्स का अगर एक ही क्वेश्चन है एंड 10 से 15 मिनट में आप इसको 10 मिनट में आप कर पा रहे हो 10 से 12 मिनट में, तो इट इज वर्थ डूइंग, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन आता है 10 मार्क्स पर आएगा, कंफर्म है, कंटिन्यूस बीइंग पर क्वेश्चन आएगा, इतना लेंथी क्वेश्चन तो 10 मार्क्स का आएगा, तो 10 मार्क्स आप यहाँ पर इजिली स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। 10 से 12 मिनट में, 3 घंटे का पेपर होता है, 10 से 12 मिनट कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। 10 से 12 मिनट में आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, प्रोवाइडेड कि आप लोगों को कोड का यूज करना आता हो बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो स्टेप्स आप लोग देख लीजिएगा, किसी को कोई डाउट आएगा तो मुझसे पूछ लो, ठीक है। तो इतने रखते हैं आज का सेशन, दैट इज ऑल फॉर टुडे। सो क्लास, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग, फॉर एनी डाउट्स यू कैन कॉन्टेक्ट मी ऑन माय व्हाट्सएप, ओके, गुड डे, थैंक यू सर, थैंक यू क्लास, थैंक यू सर, थैंक यू।